पंजाब एरिया में, तो वहाँ पे सख्ताई पूरी है, आपको पता ही है भाई। तो आ गए भाई अपने नीमा वीर, चेक करो रील वगैरह में अपने देखे होंगे। ਐਵੇਂ ਜਗਾੜਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰਕੇ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਆ, ਪਰ ਉਹ ਜਗਾੜਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਜਿੰਨਾ ਪਰੇ ਰਹਾਂਗੇ ਉਨਾ ਫਾयदे 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ। सही है सही है। तो लो भाई चेक करो, ये डीजल वाली बुलेट है जो आपने रील वगैरह में देखी भी है। स्टार्टिंग चेक करो, आ रही है ना भाई ओल्ड फील पूरी। ਹੋਇਆ ਠੰਡਾ ਪਹਿਲੀ ਇੱਕ पापा बंद। ਹਾਂ बाकी आप साउंड चेक कर लो, गूंगा गूंगा। ये वाला अपना ब्रश है भाई, जिसके साथ अपना इंजन का जितने पार्ट है ना ये सारे क्लीन कर देंगे अच्छे से। हाँ जी, तो कैसे आप सब, आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। तो आज भाई अपनी बुलेट लेके जा रहे हैं। आज ये चेक कर लो भाई, बुलेट अपनी स्टॉक कर रखी है बिल्कुल हेल बैंड और साइलेंट एग्जॉस्ट कंपनी वाला। कंपनी फिटेड कर रखा है सारा काम, क्योंकि भाई दूर लेके जानी है तो पुलिस वगैरह का सीन होता है, चलान वगैरह का तो आपको पता ही है। तो स्टॉक कर दिया बिल्कुल सारी, और अभी इसकी पोल्यूशन वाली पर्ची निकलवानी है, वो निकलवा लेते हैं। बाकी इंश्योरेंस वगैरह सारा फुल है, नंबर प्लेटें स्टॉक हैं, बैंड सलेंसर चेंज कर दिया था। और अभी चलते हैं भाई, बीच में मोटो व्लॉगिंग करेंगे थोड़ी बहुत। बाकी अपनी बुलेट की लुक चेक कर लो भाई, स्टॉक लुक, स्टॉक नंबर प्लेट, बैंड सलेंसर स्टॉक, सारी स्टॉक कर दिया। चेक कर लो, फोरन वगैरह सारा कुछ रिमूव कर दिया, जितनी मॉडिफिकेशन कर कितना एक्स्ट्रा सारी रिमूव कर दिया भाई। तो अभी भाई बुलेट लेके पहुंच गए हैं अम्बाड़ा कैंट। बाकी एक चेक कर लो, साइड में बुलेट चल रही है। ये तो लोकल बंदे ही हैं भाई, इसलिए इन्होंने सलेंसर वगैरह लगा रखे हैं। पर लेकिन मेरे को जाना है भाई दूर, पंजाब एरिया में, तो वहाँ पे सख्ताई पूरी है, आपको पता ही है भाई। तो इस चक्कर में सारी स्टॉक कर दी आज। और मैंने तो खाना वगैरह पैक कर लिया भाई अपना, क्या पता कितना टाइम लगे वहाँ। और आपको एक चीज़ और बतानी थी भाई, मैंने फ़ोन चेंज कर दिया था। पहले मेरे पास था iPhone 11, उसमें जो मोटो व्लॉगिंग की क्वालिटी थी ना, वॉइस क्वालिटी, वो इतनी अच्छी आ नहीं रही थी भाई। जब से मैंने ये शिफ्ट करा है iPhone 15 प्लस पे, तब से यानी कि मोटो व्लॉगिंग की जो क्वालिटी है ना, वॉइस क्वालिटी, वही सेम माइक है जो 11 में यूज़ करता था मैं, वही सेम अब 15 प्लस में चल रहा है। तो क्वालिटी ना ऑटोमेटिक आ गया भाई, इम्प्रूवमेंट ऑटोमेटिक हो गया है। बाकी अभी कुछ टाइम इसी से करेंगे मोटो व्लॉगिंग। इसमें बस एक छोटी ही प्रॉब्लम मेरे को लगी, मेरी वॉइस तो अच्छे से क्लियर आ रही है, पर लेकिन जो बैकग्राउंड नॉइज है ना, वो बिल्कुल ही टोटली ख़त्म सी कर रखी है। हल्की हल्की होनी चाहिए 10-15%, जिससे थोड़ी साउंड वगैरह का पता लगता रहे, बाहर वाला अगर कुछ बोले तो पता लग दे। तो चलो कोई नहीं, इस चीज़ का भी करेंगे सोल्यूशन। मेन लोकेशन पे अपनी पहुंच गया भाई, जहाँ पे आना था। ठीक है, अभी चलते हैं जो अपनी सबसे मेन डेस्टिनेशन है ना, जहाँ पे जाना है, वहीं चल के आपको मिलते हैं भाई। बाकी इतना कुछ खास पता नहीं लगा, क्योंकि बुलेट थी भाई 80-90 से कम तो चली नहीं बुलेट, इतनी स्पीड पे तो नॉर्मली चली रही थी ये। ठीक है ना, तो कोई दिक्कत आई नहीं। और जो भाई कमेंट करते हैं ना कि वाइब्रेशन इतनी है इसमें ओल्ड मॉडल में या उसमें, भाई मेरे को तो कुछ फील नहीं हुई वाइब्रेशन इतनी। ठीक है ना, बाकी हल्की फुल्की है 5-10%। वो नॉर्मली देखो भाई, कोई भी है, इतनी हैवी मशीनरी है तो 80-90 स्पीड में चलाओगे, अलॉय व्हील भी लगे हुए हैं, तो थोड़ी बहुत ही होती है, इतना तो एडजस्ट करना पड़ेगा आपको। ये आ गए हैं भाई अपनी डेस्टिनेशन पे, चेक करो भाई। निम्मा बुल्ट खन्ना, चेक करो। तो आज इसकी भाई पापा बंद करा देंगे सारी, तो इसलिए लेके आए आज स्पेशल इसको। तो आ गए भाई अपने निम्मा वीर, चेक करो रील वगैरह में अपने देखे होंगे, और रियलिटी में चेक कराएंगे। ये नॉर्मल सी टिक टिक्की और ये खचर पचर थी। क्रैंक ਦੀ ਨੋਕਿੰਗ ਆ क्रैंक दी, ਹਾਂ ਸੈਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਉਹ ਹਟਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਬਣਾ ਲਾ ਬਲੌਗ ਇਹ ਬਣਾ ਲਾ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਜੂਗੀ। अच्छा अच्छा चलो जी। ਜਿਹੜੀ ਆ ਆਵਾਜ਼ ਹਟਾਉਣ ਆ ਗਿਆ ਚੋਬਰ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਆ ਆਵਾਜ਼ ਸਾਇਲੈਂਟ ਕਰ ਦੋ, ਕਰੰਟ ਦੀ ਨੌਕਿੰਗ ਆ। ਜਗਾੜਬਾਜ਼ੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਬਹੁਤ ਇਦਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਆਵਾਜ਼ ਥੱਲੋਂ ਘਟ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਆਪਾਂ ਉਹ ਕੰਮ 'ਚ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ, ਆਪਾਂ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਅਗਲੇ ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੇ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ। ਜੇ ਅਗਲੇ ਦਾ ਬਜਟ ਹੁੰਦਾ ਅਗਲਾ ਕਰਾ ਲੈਂਦਾ, ਅਗਲੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਬਜਟ ਹੁੰਦਾ
ਅਗਲਾ ਕਿਤੇ ਦੂਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਗਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਗੱਲ ਦੱਸਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਮਕੈਨਿਕ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਰੱਖੀ ਦੀ। ਜਿਹੜੀ ਸੈਟਿੰਗ ਹੋ ਕੇ ਬਾਜ ਹਟਣ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਹਟ ਜਾਂਦੀ ਆ? ਕੋਈ ਟਿਕ ਟਿਕ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਗੜਗੜ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਵੇ, ਸਾਰੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਹਟ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਿਵਾਏ ਕ੍ਰੈਂਕ ਤੋਂ। ਇੱਕ ਕ੍ਰੈਂਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼, ਇੱਕ ਬੈਰਿੰਗ ਦੀ ਆਵਾਜ਼। ਇੱਕ ਜੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਪਿਸਟਨ ਸੀਜ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਮਗਲੈਲ ਖਾਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਹੜੀ ਸੈਟਿੰਗ ਹੋਣੇ ਵਾਲੀ ਆ ਉਹ ਚਾਹੇ ਬਈ 100 ਲੱਗੇ, 50 ਲੱਗੇ, 200 ਲੱਗੇ, ਉਹ ਸੈਟਿੰਗ ਹੋ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਹਟ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਹਰੇਕ ਭਰਾ ਨੂੰ ਹਰੇਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸੈਟਿੰਗ ਹੋ ਕੇ ਹਟਣ ਵਾਲੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਆਉਂਦੇ ਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਹਟਣ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਵੀ ਕਲੀਅਰ ਕਰੀਦੀ ਆ। ਕੰਮ ਕਰਾਉਣਾ ਨਾ ਕਰਾਉਣਾ ਅਗਲੇ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਸ਼ੌਂਕ ਨੂੰ। ਮਗਲੈਲ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਖਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਮੀ ਖਤਮ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਅਗਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਕੇ ਆਈ ਦੀ ਆ, ਆਵਾਜ਼ ਸਾਇਲੈਂਟ ਕਰਿਓ। ਹੁਣ ਜੇ ਉਹ ਉਦਾਂ ਦੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਉਹਦਾ ਕਹਾਣਾ ਕਿ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਸੈਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਸਾਰ ਦਾਂਗੇ, ਪਰ ਬਾਈ ਅਗਲੇ ਦਾ ਜੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ 1000-1500 ਲਵਾ ਦਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਬਾਅਦ ਚ ਫੇਰ ਜਦ ਇੰਜਨ ਕਰਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਹੀ ਆ, ਜਦ ਖਤਮ ਆ ਇੰਜਨ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਮਗਲੈਲ ਖਾਂਦਾ, ਬੈਰਿੰਗ ਖਤਮ ਨੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਦੱਸੀ ਠੀਕ ਆ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜਾ 1000-1500 ਲਾਉਣਾ ਉਹ ਖੂਹ 'ਚ ਸਿੱਟਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ। ਜਦ ਕੰਮ ਵੱਧ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਐਵੇਂ ਟੁੱਟਵੇਂ ਭਾਂਜੀ ਚ ਲਾਉਣ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ठीक है जी ठीक है। ਹਾਂ तो अपने वाले अब कोई सोल्यूशन तो नहीं है जी, ये तो नॉर्मल रहेगी। ਕਰਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ ਠੀਕ ਕੀ ਹੈ। ਹੋਊਗਾ। ਆ ਜਾ ਚੱਲੀਏ। चलो जी चलो जी, तो अभी चलते हैं भाई, ट्राई वगैरह लेंगे भाई, फिर देखते हैं इसका क्या सोल्यूशन बनेगा भाई। ਕੀ ਕਰਾਇਆ ਹੋਇਆ? पहले भाई कुछ नहीं कराया, सेकंड हैंड ली थी आज से 4 साल पहले। ਐਵੇਂ ਜਗਾੜਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰਕੇ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਆ, हाँ हाँ ਪਰ ਉਹ ਜਗਾੜਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਜਿੰਨਾ ਪਰੇ ਰਹਾਂਗੇ ਉਨਾ ਫਾਇਦੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ। सही है सही है। सर्विस बस हने चली है 1200-1300। ਓਕੇ, ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ, ਚੱਲਣ ਦੋ। ਜਦ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਢੰਗ ਨਾਲੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਹਜੇ ਚੱਲੀ ਜਾਣ ਦੋ। ठीक है ठीक है। ਓਕੇ, ਲਓ ਨਜ਼ਾਰੇ। लो जी भाई चेक वगैरह कर लिए। ਕਈ ਵਾਰ ਕੀ ਆ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਚੱਕਰ ਚ ਅਗਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਕਰ ਦੋ ਓਕੇ, ਹਾਂਜੀ, ਹਾਂਜੀ। ਉਹ ਇੱਕ ਜਗਾੜਬਾਜੀ ਹੋ ਕੇ ਕਰਦੇ ਆ। ਆਪਾਂ ਜਗਾੜਬਾਜੀ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਪਰੇ ਰਹੀਦਾ। ਜਗਾੜਬਾਜੀ ਆਪਾਂ ਕਰਾਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਗੋਡੇ ਲੱਗੇ ਗਿੱਟੇ ਲੱਗੇ, ਜਿੱਥੇ ਕਰਾਉਣਾ ਅਗਲਾ ਕਰਾ ਲਵੇ, ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ठीक है ठीक है। ਬਸ ਕਰਦੇ ਇਹਨੂੰ, ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ। ਸਿੰਪਲ ਸਰਵਿਸ ਵਗੈਰਾ ਕਰਨੀ ਕਿ ਹਜੇ ਚੱਲੀ ਜਾਣ ਦੋ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲੀ ਜਾਣ ਤੇ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ। देख लो जी, बाकी अभी 1200-1300 चलिए, ज़्यादा नहीं चलिए। ਚੱਲਣ ਦੇ ਹਜੇ ਇਹਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ, ਨਜ਼ਾਰੇ ਲੈ, ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ, ठीक है ठीक है। ਕੋਈ ਘਾਟ ਨਹੀਂ। तो लो भाई चेक करो, ये डीजल वाली बुलेट है जो आपने रील वगैरह में देखी हुई है। स्टार्टिंग चेक करो, आ रही है ना भाई ओल्ड फील पूरी। ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਠੰਡਾ ਪਹਿਲੀ ਇੱਕ? पापा बंद। ਹਾਂ इसका भी इंजन का रखा है और इसकी साउंड चेक कराता हूँ आपको भाई। साइलेंट पड़ा है बिल्कुल। चेक करो, बिल्कुल सुन। मैं अपने वाली भी भाई चेक कराने आया था आज कि देखते हैं भाई किस चीज़ की साउंड है। तो भाई कह रहे हैं भाई अभी तो चलने दो, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आप साउंड चेक कर लो। गुंगा गुंगा। और इधर भाई ये तैयार कर रखी है, बुलेट वगैरह खड़ी है, और वो खड़ी है भाई जीटी। चेक करो, ये पर्सनल बाइक है भाइयों की। साइड में लगा रखी है अभी तो, वैसे देखी थी मैंने भी, रील वगैरह में देखी थी, आपने भी देखी होगी। वो डीजल वाली भी चेक करा दी आपको। ये खड़ी है अपनी पुट्ठे गेयर वाली, स्पेशल एडिशन में कर रखे हैं मोनोग्राम्स की। बाकी इधर सर्विस वगैरह चल रही है भाई। वो खड़ी है अपनी बुलेट, दोबारा रिस्टोर कर रखी है भाई। अपने एरिया में मिल नहीं रही वैसे कहीं, इसका मज़ा लगा भाई चलाने का। लेके ना अगर सस्ती ही मिल जाए तैयार करा लो, बेस्ट है। भी एवरेज वगैरह अच्छी है भाई इसकी, 70 से 80 के अराउंड दे देती है भाई एवरेज ये। तो अभी आपको चेक कराया था भाई ने, निमे भाई ने अपनी बुलेट का चेकअप कर लिया अच्छे से। नॉइज़ वगैरह वो जाएगी भाई इंजन से, जो ज़्यादा ही जैसे हाइड्रोलिक की है वो सेटिंग हो जाती है। बाकी जुगाड़बाजी वाला कोई काम नहीं है, वो हमने कराना भी नहीं भाई, नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है। सर्विस वगैरह अभी कराई थी, मेरे ख्याल से सर्विस अभी चली है ये 1200 से 1300 किलोमीटर चली है। तो भाई कह रहे हैं अभी चलने दो, कोई दिक्कत नहीं है, चलाओ इसको। बाकी आज आपको यही चेक कराना था भाई कि नॉर्मल जो साउंड वगैरह आती है ना, कौन सी साउंड आपकी रिमूव हो जाएगी, कौन सा क्या कुछ सीन है। दो बोलते हैं भाई ये कर देंगे जुगाड़, वो कर देंगे, तो जुगाड़बाजी वाला सीन नहीं है। भाई ने प्रॉपर सीधे तरीके से बता दिया कि ये काम होएगा भाई, इसका ऐसे ऐसे इसका सोल्यूशन है। उसके अलावा कोई सोल्यूशन है, जुगाड़बाजी करा के 2 दिन साइलेंट हो जाएगी, तीसरे दिन फिर साउंड आने लग जाएगी भाई।
तो बस यही चेकअप कराना था मेरे को, क्योंकि मैंने भी सेकेंड हैंड ली थी ना, तो एक बार चेकअप कराना ज़रूरी है भाई। तो आज वैसे ही आ गए थे ताकि आपको डिटेल में पता लग जाए कि क्या कुछ सीन है इसका, कैसे साउंड वगैरह रिमूव होएगी भी या नहीं, तो क्या सोल्यूशन है, तो ये चेक कराना था। बाकी नीमे भाई से बात आपको करा दिया है और आपको चेक कराते हैं। देखो यहाँ पे भाई और भी काम चल रहे हैं, जैसे ये खड़ी है ओल्ड स्टैंडर्ड खड़ी है इधर पे, ठीक है। और इधर अंकल जी लग रहे हैं काम पे, देखो चेक करो, ये अंकल जी हैं, ये अपने नीमा भाई हैं। इधर भाई देखो इंजन का काम चल रहा है एक। तो चलो भाई चलते हैं, बाकी भाई से तो मिल गए थे, निम्मे भाई से बातचीत हो गई है भाई, चेक वगैरह करा दी थी। सर्विस कराने की जरूरत नहीं है क्योंकि अभी कराई थी, ज़्यादा टाइम हुआ नहीं भाई सर्विस कराए। चलो ठीक है जी, मिलेंगे जी फिर, ठीक है ठीक है। बाकी भाई का ना एक चीज़ मेरे को सबसे बेस्ट लगी भाई, इन्होंने जो काम था ना वो जेनुअनली बता दिया भाई, कोई जुगाड़बाजी वाला कुछ नहीं बताया भाई ये कराओ वो कराओ, जो जेनुअन काम था वही बताया। और ऐसे ठुल्ला मार के चेक कराएंगे भाई साइलेंटनेस कितनी है। हाँ जी हाँ जी, सही है जी सही है जी। चलो ठीक है जी भाई, मिलेंगे नेक्स्ट टाइम। ओके जी ओके। तो लो भाई चलो, जाने का टाइम हो गया अपना, ठीक है भाई जी, ओके जी। तो बस यही चेकअप कराना था भाई, और बाकी ये है आपको भी पता लग जाए भाई क्या कुछ रियलिटी होती है क्या कुछ नहीं। बाकी नेचर एक नंबर है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, काम भी ओके रिपोर्ट है। अब भी कराएंगे भाई, इंजन ही कराएंगे पूरा। अभी यहाँ से टाइम लगेगा भाई, कम से कम मान के चलो आप 1.5 घंटा तो कम से कम मान के चलो, अगर मैं 80-90 की स्पीड पे जाऊँगा। 1.5 घंटा लगना ही लगना है भाई। तो भाई निकलते हैं अब खन्ने से घर की तरफ। अभी भाई थोड़ा कुछ पी लेते हैं। और जो भाई कमेंट कर रहे थे ना कि वाशिंग लोग लेके आओ, वाशिंग लोग लेके आओ, तो आज मौसम ऐसा हो रहा था भाई, देखो गंदी हो गई अपनी बुलेट हर टाइप से। तो जो भाई कमेंट कर रहे थे ना काफ़ी टाइम से कि बुलेट मेंटेनेंस टिप्स वगैरह लेके आओ या फिर बुलेट की वाशिंग वगैरह करो भाई, काफ़ी टाइम हो गया। तो आज वैसे प्लान बन ही गया है मेरा बुलेट वाशिंग करने का। तो आज आपको डिटेल में चेक कराते हैं भाई कैसे मैं क्लीनिंग करता हूँ बुलेट की, अपनी इंजन की डीप क्लीनिंग और बॉडी पार्ट वगैरह, अलॉय व्हील टायर वगैरह, तो आपको डिटेल में चेक कराएंगे। और देख लो भाई कम पानी में कम शैम्पू के साथ डीप क्लीनिंग करेंगे अच्छे से, ना ज़्यादा पानी वेस्ट होएगा ना कुछ। नॉर्मल पानी गिर के ना एक बार ऊपर शैम्पू मार दिया और इंजन की करेंगे डीप क्लीनिंग। आपको पता ही है भाई इसमें ना डस्ट वगैरह बहुत ज़्यादा आ रही है, देखो मैं दिखाता हूँ आपको, ये पार्ट है ना, देखो मिट्टी आ रही है यहाँ पे, और ये वाले पार्ट है यहाँ से। ये वाला अपना ब्रश है भाई, जिसके साथ अपना इंजन का जितने पार्ट है ना ये सारे क्लीन कर देंगे अच्छे से, ठीक है। उसके बाद अलॉय व्हील वगैरह है जो, और टायर वगैरह है वो करेंगे, जो नॉर्मल कपड़े धोने वाला ब्रश होता है ना उसके साथ क्लीन, टायर वगैरह अलॉय व्हील वगैरह नॉर्मल शैम्पू के साथ बस। तो इधर चेक कर लो भाई, इधर भी ना मैंने इसमें 3 शैम्पू कोई सा भी ले लो कोई दिक्कत नहीं है, 3 शैम्पू इसलिए यूज़ करें भाई ताकि ना थोड़ा अच्छे से क्लीनिंग हो जाएगी इंजन की। और उधर बोतल में भी ले रहा भाई शैम्पू। तो लो भाई अब माइक्रो फाइबर के साथ ना पहले मैं इसकी बॉडी कर दूं क्लीन, फिर जितना भी अपना ये शैम्पू बच जाएगा ना उसके साथ अपनी नीचे के पार्ट है ना जितने भी वो सारे क्लीन कर लेंगे। तो अब इसके अलॉय कर लेते हैं भाई क्लीन। और अलॉय अगर आप वैसे नॉर्मल कपड़े से करोगे ना भाई तो और ज़्यादा फैल जाएगी कालस, इस पे आपको माइक्रो फाइबर से साफ़ करने हैं। 2 साइड होती है उनकी, या एक एक्स्ट्रा लेके रख लो माइक्रो फाइबर। अभी देखो बिल्कुल साफ़ हो गया है। अब करते हैं भाई टायर वगैरह क्लीन, इसके ब्रश के साथ ऐसे क्लीन होते हैं भाई। तो लो भाई चेक करो, पिछला व्हील भी मैंने कंप्लीट कर दिया है शैम्पू शैम्पू मार के अच्छे से, टायर वगैरह भी क्लीन हो गया। अब रह गया बस फ्रंट वाला, बॉडी लाइन वगैरह सारी क्लीन हो गई है। इंजन चेक कर लो भाई डीप क्लीन शैम्पू के साथ, नॉर्मल कैसे करा है वो भी चेक करा दिया आपको। बस अब ये वाला पार्ट कर लेते हैं भाई इसका।
भाई एक बात ये भी है, बाइक आपके पास कोई सी भी हो, चाहे बुलेट है चाहे स्प्लेंडर है या अदर कोई भी, उसको ना साफ रखा करो बिल्कुल। अभी आपको अपने अगर आप डेली चला रहे हो तो महीने में एक बार, 20 दिन में एक बार ना उसको साफ क्लीन करके रखे करो। क्योंकि अगर मेरे पास बुलेट है, मान लो एक स्प्लेंडर है, स्प्लेंडर अगर दिखने में साफ लग रही है ना, तो बुलेट की कोई औकात नहीं है उसके सामने। साफ गाड़ी हमें अच्छी लगती है। अभी आपको ये मैटर नहीं करता आप क्या ले रहे हो, कौन सी गाड़ी ले रहे हो, सिर्फ क्लीनिंग होनी चाहिए। अपनी HFB देखने से लगना चाहिए भी मेंटेनेंस पूरी कर रखी है बंदे ने। बेसिक चलती है, वो रेगुलर बेस पे चलती है, और जितनी बुलेट क्लीन रहेगी उतनी HFD क्लीन रहेगी। अभी चेक कराएंगे, वो भी अंदर खड़ी है भाई। और फाइनल लुक चेक कर लो भाई बुलेट की वॉशिंग होने के बाद, और अपनी बाइक का कलेक्शन चेक कर लो। ये तो अपनी बुलेट आपको पता ही है भाई, डीप क्लीनिंग कर दी अच्छे से, वॉशिंग वगैरह सारी डन कर दी है। अभी स्टॉक सलेंसर बैंड ही लग रहा है इसमें। एक टेस्टिंग व्लॉग भी बनाएंगे कि एल बैंड में सलेंसर लगा के ना डिफरेंट टाइप के कैसी साउंड आती है, इसलिए मैंने उतारा नहीं अभी ये। और उसके बाद चेक कर लो भाई, ये है अपनी कैलिबर बाइक, इसकी मेंटेनेंस चेक कर लो। गैस करना भाई कौन सा मॉडल है, कमेंट कर देना जिनको पता है कि कौन से टाइम में आई थी। और ये खड़ी है अपनी HF डिलक्स डीप क्लीनिंग, चेक कर लो भाई, ये भी बिल्कुल डीप क्लीन है। इस टाइप से रखी जाती है भाई मेंटेन बाइक। देख लो 3 बाइक हैं, तीनों फुली मेंटेन है। ये भी डेली चलती है, ये भी डेली चलती है, और ये तो आपको पता ही है भाई इसका तो क्या सीन है। तो आप देख लो 3 बाइक हैं, तीनों फुली मेंटेन डिटेल में। और ये तो अभी अपनी बुलेट का वॉशिंग का काम कंप्लीट हुआ है भाई, मेंटेनेंस का काम और भी पड़ा है। वॉशिंग करने के बाद क्या करना पड़ता है भाई, जितने भी क्रोम पार्ट है ना उनको अच्छे से क्लीन करना पड़ता है भाई, या तो मेटल पॉलिश के साथ या फिर रबिंग पाउडर, क्रोम पाउडर जो भी है। तो आप कमेंट करना भी आपको व्लॉग कैसा लगा, व्लॉग इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव लगा, चैनल कर लो सब्सक्राइब। जो भी आपकी क्वेरी होती है भाई कमेंट कर दिया करो, कमेंट सबके रीड होते हैं, उसके अकॉर्डिंग जो भी व्लॉग का टॉपिक होएगा वो व्लॉग आपके लिए जल्द से जल्द आ जाएगा अपने चैनल पे। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग व्लॉग में। टेक केयर, बाय। चैनल कर लो सब्सक्राइब।